नमस्कार किसान भाइयों, देसी मुर्गी पालन में आप सभी का स्वागत है। काफ़ी सारे किसान भाई जो है हमारे चैनल के साथ जुड़ने के बाद फ्री रेंज देसी मुर्गी पालन शुरू कर रहे हैं। और आज ऐसे ही एक युवा किसान की बात करेंगे जिन्होंने देसी मुर्गी पालन का पहला ही बैच शुरू किया है। लेकिन ये बैच शुरू करने के बाद उन्हें कुछ दिक्कतें आ रही थी और वो हमारे चैनल के साथ जुड़ गए और उन्होंने अभी अच्छी तरह से देसी मुर्गी पालन शुरू किया है। आज के युवक का नाम है मयूर, और मयूर ने इनका बैच जो है तकरीबन 2 महीने पहले देसी मुर्गी पालन की शुरुआत की थी। 500 चूज़े उन्होंने लिए थे और ये लेने के बाद ब्रूडिंग वगैरह का पीरियड इनका अच्छा ठीक ठाक गया, लेकिन उसमें तकरीबन एक 60 बर्ड्स की मॉर्टेलिटी हो चुकी थी। और इन्हें 2 दिक्कतें ख़ास पैमाने पे आ रही थी। इसमें पहली दिक्कत ये थी कि फीडिंग कॉस्ट कैसे कम करना है, क्योंकि बहुत बार देखते हैं हम होलसेल में फीड लेने जाते हैं या रिटेल में फीड लेने जाते तो इनके रेट बहुत सारे हाई है। अभी का रेट देखा जाए तो तकरीबन 40 रुपीज़ पर केजी देसी मुर्गी का जो फीड है इसका रेट है। इसी प्रकार इन्होंने यह देखा कि फीडिंग में बहुत सारा कॉस्टिंग जा रहा है और फीड जो है ट्रांसपोर्ट करना भी पॉसिबल नहीं है। तो इन्होंने फीडिंग का जो है क्वेश्चन हमारे सामने रखा था, तो हमने इनको होममेड फीड के लिए सजेस्ट किया और इन्होंने अभी घर पर ही फीड बनाना शुरू किया है, जिसमें इन्होंने मेज़ लिया है, सोया डीओसी लिया है और हमने इनको मिनरल मिक्सचर प्रोवाइड किया है। तो एक अच्छा फीड ये घर पे बना रहे। और दूसरी दिक्कत इन्हें ये आ रही थी कि फीडिंग कॉस्ट तो कम करना ही करना है और उसके बाद पैकिंग की प्रॉब्लम आ रही थी। देसी मुर्गी में हम देखते हैं कि देसी मुर्गियाँ एक तो खुद के पंख नोच लेती है या एक दूसरे के पंख नोच लेती है, और इस कारण हम देखते हैं कि मुर्गियों में जो पंख का प्रमाण है वह कम होता है और मुर्गियों में पूँछ जो है हमें दिखाई नहीं देती। तो ये दिक्कत कम करने के लिए हमने इनको फ्री रेंज सजेस्ट किया। फ्री रेंज में दोनों बातें अच्छी होती है। एक तो फीड कॉस्ट कम होती है क्योंकि डे टाइम में हम मुर्गियों को खुला छोड़ते हैं। तो अभी मयूर ने देसी मुर्गियों को जो है डे टाइम में वो पूरा फ्री छोड़ते हैं और इसके कारण 2 बातें अच्छी हुई, क्योंकि डे टाइम में इन्होंने पूरा एग्रीकल्चर वेस्ट जो वेस्ट इनके पास अवेलेबल है वो मुर्गियों को डालना शुरू किया। तो फीडिंग कॉस्ट दिन भर का जो है इनका तकरीबन 50-60% फीडिंग कॉस्ट कम हो गया। और उसी तरह पैकिंग की जो प्रॉब्लम, क्योंकि बंद फार्म में हम देखते हैं कि मुर्गियों को प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं मिलता है, जगह भी कम मिलती है, इसके कारण मुर्गियाँ पंख नोचना शुरू करती है। तो फ्री रेंज में ये होता नहीं है क्योंकि उन्हें प्रॉपर जगह मिलती है, घूमने के लिए भी जगह मिलती है और वेंटिलेशन भी प्रॉपर होता है। तो इस वजह से एक दूसरे को नोचना यह प्रमाण कम होता है। तो यह 2 बातें अच्छी इनकी फ्री रेंज के कारण हुई है। तो मैक्सिमम किसानों को हम यही बोल रहे हैं कि अगर देसी मुर्गी पालन प्रॉफिटेबल करना है तो हमें फ्री रेंज की तरफ मुड़ना ही होगा, क्योंकि फ्री रेंज में फीडिंग का कॉस्ट कम किया, उसके बाद पैकिंग की प्रॉब्लम कम की, और तीसरा इम्पोर्टेंट काम हम ये कर सकते हैं कि हमारा जो सेल है उसके ऊपर हमारा कंट्रोल होता है। क्योंकि फ्री रेंज है, फीडिंग का कॉस्ट कम है, इसलिए हम देसी मुर्गियां हैं रिटेल में बेच सकते हैं। हमें अगर मुर्गियां बेचनी नहीं है तो भी हम फ्री रेंज में उन्हें दिन भर खुला छोड़ सकते हैं और इस कारण हमारा फीडिंग का कॉस्ट कम रहता है। तो हमें जब अच्छा रेट मिलता है तब हम रिटेल में इन मुर्गियों का सेल कर सकते हैं। तो अभी मयूर ने भी यही सोच रखी है कि मैं रिटेल में सेल करूंगा। तकरीबन अभी 1 केजी तक इनके मेल बर्ड है, उनका वेट आ चुका है और अभी इन्होंने तय किया है कि तकरीबन 200 रुपये से लेकर 250 रुपये पर केजी के हिसाब से लाइव बर्ड रिटेल में सेल करने का इन्होंने सोच रखी है। तो आप इनके साथ भी जुड़ सकते हैं, इनका नंबर हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो पहला बैच इन्होंने किस तरह किया, कौन सी दिक्कतें इन्हें पहले बैच में आई, और ख़ास करके फीडिंग मैनेजमेंट है और फ्री रेंज का मैनेजमेंट है, यह इन्होंने किस तरह पूरा अच्छा रखा है, इसके बारे में भी आप बातचीत कर सकते हैं। और आखिरी का विषय जो इम्पोर्टेंट रहता है कि मार्केटिंग, कि अपने एरिया में किस तरह का मार्केट चल रहा है, कौन सी मुर्गियों की मांग है, मेल बर्ड को प्राइस ज़्यादा है या फीमेल बर्ड को प्राइस ज़्यादा है। जैसे मयूर ने सोच रखा है कि अभी मेल बर्ड का सेल करेंगे और फीमेल बर्ड जो है वह अंडा उत्पादन के लिए रखेंगे। तो ऐसी अलग अलग सोच लेके अगर हम देसी मुर्गी पालन करते हैं तो हम अच्छे पैमाने पे इसमें प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो आज हम यहीं पर रुकते हैं। आप सभी का धन्यवाद। आप सभी हमारे चैनल को विज़िट करते जाइए और देसी मुर्गी पालन की इन्फॉर्मेशन जो है वह लेते जाइए। धन्यवाद।